डॉक्टर साहब एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ खैरियत तो है नाजिर कहीं घर में बीवी से बहस तो नहीं हो गई नहीं नहीं डॉक्टर साहब इससे भी बड़ी परेशानी है पेशाब करने जाता हूँ मगर ठीक से आता नहीं कभी आता है कभी रुक जाता है और कभी बार बार जाना पड़ता है वो तो तुम्हारी पेट्रोल की नाली बंद होने लगी है डॉक्टर साहब मजाक ना करें यह बहुत संजीदा मसला है बिल्कुल नाजिर ये वाकई एक आम मगर संजीदा मसला है जिसे प्रोस्टेटिक कहते हैं यानी प्रोस्टेट ग्लैंड का बढ़ जाना इसको मुख्तसर तौर पर बीपीएच कहते हैं हम अपने वीडियो में पूरा नाम न ना लिखते हुए हर जगह बीपीएच पी लफ्ज का इस्तेमाल करेंगे डॉक्टर साहब प्रोस्टेट ये क्या होता है कहा होता है और ये बढ़ता क्यों है नाजिर आज मैं तुम्हें तफसील से समझाता हूँ पहला बाप प्रोस्टेट क्या है हमारे जिस्म में जो जहरीले मादे पैदा होते हैं उन मादों को गुर्दे पानी की मदद से पेशाब की शक्ल में जिस्म से खारिज करते हैं पेशाब गर्दों में बनने के बाद दो बारीक नालियों के जरिए पेशाब की थैली में आता है पेशाब की इन बारीक नालियों को यूरेट्रस कहते हैं और पेशाब की थैली को मसाना यूरिनरी बलीडर कहते हैं मसाना में पेशाब जमा होता है मसाना में एक वक्त में 300 से 600 मिलीलीटर तक पेशाब जमा हो सकता है मसाने में पेशाब जमा होने से हमें पेशाब की हाजत महसूस होती है मसाना से पेशाब एक छोटी नाली के जरिए जिस्म से बाहर खारिज किया जाता है पेशाब की ये छोटी नाली यूरीथर्रा कहलाती है प्रोस्टेट एक छोटा सा वदूद है जो मसाने और पेशाब की नाली के दरमियान पाया जाता है ये वदूद सिर्फ मर्दों में पाया जाता है इसका बुनियादी काम मनी बनाने में मदद देना और तोलीदी सेहत को बरकरार रखना है नॉर्मल इंसान में इसकी साइज अखरोट के बराबर होती है और उसका वजन 15 से 25 ग्राम तक होता है डॉक्टर साहब लेकिन अगर ये इतना छोटा है तो मसला कहाँ से आता है नाजिर मसला तब आता है जब उम्र बढ़ने के साथ ये वदूद भी बड़ा होने लगता है और पेशाब की नाली को दबा देता है जिससे पेशाब करने में तकलीफ जलन और बार बार हाजत महसूस होने जैसे मसाइल पैदा होते हैं उम्र बढ़ने के साथ ही प्रोस्टेट ग्लैंड की साइज बढ़ने लगती है और ये बढ़कर टेबल टेनिस बाल की साइज का हो जाता है कुछ एबनेल सूरतों में प्रोस्टेट की साइज बढ़कर टीनेस बाल की साइज तक हो जाती है जिसकी वजह से पेशाब करना मुश्किल हो जाता है प्रोस्टेट ग्लैंड के इस तरह एबनेल तौर पर बढ़ने को बीपीएच अबिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपर कहते हैं बेनाइन का मतलब यह है कि वो गिलती तो है लेकिन कैंसर नहीं है दूसरा बाब बीपीएच की अलामत क्या है डॉक्टर साहब क्या वाकई प्रोस्टेट बढ़ने से पेशाब की नाली बंद हो सकती है हाँ नाजिर और उसकी कुछ अहम अलामत ये है बार बार पेशाब आता है खासतौर पर रात के वक्त पेशाब शुरू करने में मुश्किल होती है पेशाब करते वक्त रुक रुक कर आता है मसाना मुकम्मल तौर पर खाली नहीं होता पेशाब में जलन अ कमजोरी महसूस होती है डॉक्टर साहब तो क्या मुझे भी बीपीएच हो सकता है इसका पता कैसे लगेगा नाजिर ये पचास साल से ज्यादा उम्र के मर्दों में आम है लेकिन बाज़ औकात चालीस साल के बाद भी इसकी अलामत जाहिर हो सकती है बी को मालूम करने का सबसे आसान तरीका अल्ट्रासाउंड है अल्ट्रासाउंड से की साइज आसानी से मालूम हो जाती है अल्ट्रासाउंड में वदूद के बड़े हुए होने के साथ अगर ऊपर बयान की गई अलात भी मौजूद हो तो इससे बी की तशखीस यकीनी हो जाती है लेकिन अगर कैंसर का शक हो तो एक दूसरा टेस्ट कराया जाता है जिसे पीएसए प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन टेस्ट कहते हैं अगर किसी मरीज में यह टेस्ट पांच नैनोग्राम से ज्यादा हो तो उसके बाद प्रोस्टेट की बायोप्सी की जाती है इससे कैंसर की तीस में मदद मिलती है और मतलब जितनी उम्र बढ़ेगी इतनी ही मुश्किल भी बढ़ेंगी हाँ भाई उम्र के साथ सिर्फ तजर्बा नहीं बढ़ता कुछ और चीजें भी बढ़ती हैं। तीसरा बाप बीपीएच की वजूहत क्या है डॉक्टर साहब आखिर प्रोस्टेट बढ़ने की वजह क्या होती है नाजिर वजह मुकम्मल तौर पर वाज़े नहीं मगर चंद मुमकिन ये है नंबर एक उम्र जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हारमोनी तब्दीलियां प्रोस्टेट के साइज को मुतासर करती है नंबर दो हारमोनी तब्दीलियां टीसिटो स्टीरोन और डाईहाइड्रोटीसीटोस्टिर प्रोस्टेट के बढ़ने की अहम वजह हो सकता है नंबर तीन विरासती असरा अगर फैमिली में किसी को बीपीएच हुआ है तो आपको भी होने का इम्कान ज्यादा है नंबर चार गैर जिंदगी कम वर्जिश और ज्यादा बैठने वाले मर्दों में यह मसला ज्यादा देखा गया है डॉक्टर साहब मतलब ये बीमारी मेरे हाथ में नहीं कुछ चीजें तुम्हारे काबू में हैं, जैसे लाइफ स्टाइल खुराक और वर्जिश चौथा बाप बीपीएच का इलाज और घरेलू तदाबीर किया है डॉक्टर साहब इस बीमारी का कोई इलाज भी है या सिर्फ बर्दाश्त ही करना पड़ेगा नाजिर अच्छी बात यह है कि इस बीमारी का कुछ आसान इलाज और घरेलू तदाबीर भी है नंबर एक लाइफ स्टाइल में तब्दीलियां लाएं। कैफीन और अल्कोहल का इस्तेमाल कम करें क्योंकि ये मसाने को ज्यादा हसास बना सकते हैं रात को ज्यादा पानी ना पिए ताकि बार बार पेशाब की हाजत न हो वर्जिश करें खास तौर पर कैगल एक्सरसाइज जो मसाने के कंट्रोल में मदद देती है नंबर दो हर्बल और नेचुरल सोबल पाम ये एक हर्ब है जो बीपीएच की अलामत को कम करने में मदद देती है कद्दू के बीज पंपकिन सीड्स इनमें जिंक और एंटी होते हैं जो प्रोस्टेट की सेहत बेहतर बनाते हैं नंबर तीन दवाई और मेडिकल इलाज अल्फा बलाकर मसलन टीम सोलोसिन ये दवाई पेशाब की नाली के मसल्स को रिलैक्स करती है जिससे पेशाब आसानी से खारिज हो जाता है फाइव अल्फर इनहेबिटर्स ये प्रोस्टेट के साइज को कम करने में मदद देती है इन दवाओं के इस्तेमाल से बहुत से मरीजों को फायदा होता है और वो सर्जरी से बच जाते हैं नंबर चार सर्जरी अगर हदूद बहुत ज्यादा बढ़ जाए और मरीज का पेशाब अचानक रुक जाए तो ऐसी सूरत में बाज मरीजों के लिए प्रोस्टेट का कुछ हिस्सा हटाने की जरूरत पड़ सकती है प्रोस्टेट की सर्जरी तीन तरह की होती है नंबर एक सोप्रापियोबिक सर्जरी इस तरीके में पेट के निचले हिस्से में चीरा लगाकर प्रोस्टेट का ऑपरेशन करते हैं नंबर दो इस सर्जरी में यूरिथर्रा यानी पेशाब की नाली में एक आला दाखिल किया जाता है इस आले की मदद से प्रोस्टेट के बड़े हुए हिस्से को काट कर निकाल लिया जाता है ये तरीका बहुत ज्यादा फायदा और मकबूल है नंबर तीन लेजर सर्जरी इस तरीके में लेजर शुआओं के जरिए प्रोस्टेट का ऑपरेशन किया जाता है जिससे पेशाब की तकलीफ दूर हो जाती है डॉक्टर साहब मतलब अगर मैं सेहतमंद सेहतमंदा खाऊं और वर्जिश करूँ तो बच सकता हूँ खाना और अगर इब्तदाई अलामत पर तवज्जो दी जाए तो बड़ी पैची से भी बचा जा सकता है डॉक्टर साहब अब ने तो आज मेरी परेशानी खत्म कर दी अब मैं अपनी खुराक पानी और वर्जिश पर ज्यादा तो यही तो मकसद था इस वीडियो का सेहतमंद जिंदगी गुजारो और छोटी बीमारियों को बड़ा मत बनने दो दोस्तों ये मालूम आम लोगों के लिए बहुत जरूरी होती है अगर आपको लगता है कि किसी को इस मालूम की जरूरत है तो दोस्तों नीचे शेयर का ऑप्शन है इसको क्लिक करें और कॉपी लिंक के ऑप्शन पर क्लिक करके आप ये वीडियो किसी के भी साथ शेयर कर सकते हैं इससे दूसरों को फायदा होगा और आपको भी इसका अजर मिलेगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल डॉक्टर एस एन हेल्थी हमेशा को सब्सक्राइब जरूर करें और इस तरह की मुफीद मालूम हासिल करते रहें। बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारी मालूमती वीडियो फौरन मिल सकें कमेंट में बताए क्या आपको आपके किसी जाने वाले को बी, -बी का सामना करना पड़ा है अगर हाँ तो आपने क्या इलाज आजमाया था